शादी के सिर्फ 11 दिन बाद हो गई थी विधवा। उसके बाद 3 शादियां कर चुके एक्टर के साथ की शादी। रेखा से भी ज्यादा दिलचस्प है इनकी लव लाइफ। क्योंकि शादी और लव लाइफ की बात हो तो सबसे पहले नाम आता है रेखा का, जिनकी जिंदगी में लव लाइफ में प्यार की कोई कमी नहीं रही, लेकिन कोई भी रिश्ता उनके मुकम्मल रिश्ते तक नहीं पहुंच पाया। उनके प्यार और शादी की बातें हमेशा रहस्यमय ही रही। ऐसी ही जिंदगी लीना चंदावरकर की रही है। लीना पहले मॉडल रह चुकी थी और उन्होंने बाद में फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था। जैसे ही फिल्मों में आई तो उन्हें दर्शकों ने बहुत सारा प्यार दिया। उन्होंने 1975 में बहुत ही कम उम्र में पहली शादी कर ली थी। सिद्धार्थ बंडोडकर, जो उनके पहले पति थे, शादी के 11वें दिन अपनी पिस्तौल को साफ कर रहे थे और गलती से उनसे गोली चल गई। उसमें वो जख्मी हो गए और जब अस्पताल में उनकी ट्रीटमेंट चल रही थी, उस दौरान उनकी मौत हो गई। उसके बाद लीना ने जैसे-तैसे 1 साल बिताया और वापिस उन्होंने फिल्मों में कमबैक कर लिया। 25 साल की उम्र में वापिस दर्शकों से उन्हें वैसे ही प्यार मिला जैसे शुरू में मिलता था। उन्होंने दिलीप कुमार, संजीव कुमार और राजेश खन्ना जैसे सितारों के साथ काम किया। इसी बीच उनको किशोर कुमार ने प्रपोज कर दिया, जो पहले ही 3 शादियां कर चुके थे। ये बात लीना के परिवार वालों को पसंद नहीं आई, लेकिन थोड़े समय बाद लीना ने किशोर कुमार का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया और 1980 में दोनों ने शादी कर ली। हालांकि लीना के इस फैसले से उनका परिवार खुश तो नहीं था, लेकिन वो किशोर कुमार थे। उन्होंने लीना के परिवार वालों को मना लिया और वो मान गए। इसमें और एक दिलचस्प बात यह है कि लीना जब किशोर कुमार के साथ शादी कर रही थी तो वो 9 महीने से प्रेग्नेंट थी। 7 फेरों के बीच उन्हें बार बार आराम करना पड़ रहा था। और तो और किशोर कुमार और लीना ने 2 शादियां की थी। पहली उन्होंने कोर्ट मैरिज की थी और दूसरी शादी हिंदू रीति रिवाजों के साथ की थी, क्योंकि लीना की मां कहा करती थी कि जब तक शादी में 7 फेरे ना हो उसे मुकम्मल नहीं माना जाता। अब लीना की जिंदगी में सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन शादी के महज 7 साल बाद यानी कि 1987 में किशोर कुमार की मृत्यु हो गई। मात्र 36 साल की उम्र में लीना फिर से विधवा हो गई थी। तो ये थी लीना चंदावरकर की कहानी। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना।